हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल गुलजार। तो फ्रेंड, पहले मैंने जो वीडियो बनाया था, किसी को व्हाट्सएप मैसेज या मैसेज करना है तो वहाँ पर टाइप करने वक्त साउंड नहीं आता है। बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम है। मैंने ओप्पो A1 की वीडियो बनाया था, बहुत भाई लोगों को मेरा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया और बहुत लोगों ने मेरे को बोला है Realme C2 के बारे में इस वीडियो बनाओ। तो मैंने इस वीडियो स्टार्ट कर दिया, तो पूरा वीडियो देखना। तो पहले आपको करना क्या है, सेटिंग पर जाना है और मेरा एक ही रिक्वेस्ट है, अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा देना। तो पहले मैं दिखाता हूँ टाइप करते वक्त साउंड करता है या नहीं करता है। ठीक है, तो मैंने हाई साउंड नहीं कर रहा है। ठीक है, हेलो साउंड नहीं कर रहा है। मेरा यहाँ पर साइलेंट भी नहीं है। अगर आपका मोबाइल साइलेंट मोड बा मोड है, आप उसे इनेबल कर देना। ठीक है, यहाँ पर देखो साउंड नहीं आ रहा है। मैं फिर से दिखा रहा हूँ, हाई साउंड नहीं आ रहा है, हेलो साउंड नहीं आ रहा है। तो आपको करना क्या है, पहले यहाँ पर सेटिंग पर आना है। सेटिंग पर आने के बाद यहाँ पर देख सकते हो एडिशनल सेटिंग। ठीक है, यहाँ पर एडिशनल सेटिंग पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर तीसरे नंबर के कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपको पहले डिफ़ॉल्ट कीबोर्ड यूज स्कोर कीबोर्ड व्हेन एडिटिंग ए पासवर्ड, नहीं कुछ नहीं करना है, डिसेबल है, डिसेबल रहने दो। तो यहाँ पर देख सकते हो जी बर्ड। ठीक है, यहाँ पर जी बर्ड पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ जाएगा, आपको सिर्फ प्रेफरेंस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारी आ जाएगा, कुछ भी नहीं करना है, सीधा यहाँ पर आना है। ठीक है, कैप प्रेस साउंड ऑन कैप प्रेस। ठीक है, यहाँ पर एनेबल करना है और जैसे एनेबल किया है यहाँ पर नीचे देखो वॉल्यूम ऑन कैप प्रेस। ठीक है, आपको वॉल्यूम पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर पूरा 100% कर देना है। अगर आपको 50% चाहिए तो कर सकते हो, साउंड 50% ही करेगा, 100% होगा तो पूरा साउंड करेगा। हाँ, ओके, मैं ट्राई करके दिखाता हूँ। ठीक है, और मेरा और एक रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब करके लाइक भी कर देना और तुम्हारा फ्रेंड है तो फ्रेंड को भी भेज देना। यहाँ पर देख सकते हो हाय, हेलो साउंड आ रहा है, फिर से देखो हाय, हेलो साउंड आ रहा है, आपको भी सुनाई देगा। जैसे ही आप टाइप करोगे तो आपका साउंड में बहुत मज़ा आ जाएगा। और मेरा और एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको यह इनेबल करने के बाद साउंड नहीं आ रहा है तो आप पहले मैंने बताया था म्यूट है तो आपका साउंड नहीं आएगा। ठीक है, ये मैंने पहले ही बताया। अभी देखो साउंड नहीं आ रहा है, आप म्यूट है तो इसे म्यूट से हटा दो और ये देखो साउंड कर रहा है। तो और मेरा वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो सब्सक्राइब तो करके मेरे को थोड़ा सा आगे बढ़ा दो। और तब तक भाई, और कुछ जानकारी चाहिए तो मेरा वीडियो के नीचे जाके कमेंट कर दीजिए आपको कैसा वीडियो चाहिए। और ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना।